निकल के चली गई, बिल्ली ने रास्ता काट दिया। अब क्या हुआ, क्या सोचते हम लोग, मतलब अब तो अपशगुन हो गया, अब काम बिगड़ेगा। जबकि सीधी सी बात यह है कि अगर आप जा रहे हो, बिल्ली आपके आगे से निकल के चली गई, तो सीधी सादी सी बात यह है कि आप तो जल्दी में थे ही, पर बिल्ली आपसे थोड़ा ज्यादा जल्दी में थी, इसलिए आपसे पहले निकल के चली गई। अब इसमें अपशगुन हो गया, बुरा हो गया, काम बिगड़ेगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा, ये सोचने की क्या आवश्यकता।